गड़ा यहाँ लेती हूँ जब मैं जोर जोर से। मैं बिल्कुल भी ठीक नहीं हूँ। वही ग्रीन तोते, मुझे भूख लगी हुई है, मुझे खाना खिलाओ। ठीक है मेरी प्यारी शीला, मैं तुम्हें खाना खिलाता हूँ। मुझे बड़े केज में आकर बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। चुप कर इंसान, तो फिर से आके है मुझे तंग करने, परेशान करने। इंसान मैं पढ़ना तो चाहता हूँ लेकिन मैं किससे पढ़ूँ, यहाँ पर कोई पैरट टीचर नहीं है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ती और मेरा नाम है ता। उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे, लेकिन मैं बिल्कुल भी ठीक नहीं हूँ। महारानी साहिबा, आप बताएंगी कि आप क्यों ठीक नहीं हैं? इंसान मैं इसलिए ठीक नहीं हूँ क्योंकि सारे दोस्त हमारी वीडियो को ना लाइक करते हैं, ना हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, ना हमारी वीडियो को शेयर करते हैं। ओह आई सी। दोस्तों प्लीज हमारी वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब किया करें। इंसान तुम जाओ और सब तोते क्या कर रहे हैं मुझे ये बताओ। ठीक है महारानी साहिबा। हेलो शीला और ग्रीन तोते, आप दोनों कैसे हो? मैं ठीक हूँ इंसान। मैं भी ठीक हूँ इंसान। शीला, आप मटके में आज बैठी हुई हो, आपका अंडे देने का प्लान तो नहीं है? इंसान मटका थोड़ा ठंडा था इसलिए मैं अंदर आकर बैठ गई क्योंकि बाहर बहुत गर्मी है। वही ग्रीन तोते, मुझे भूख लगी हुई है, मुझे खाना खिलाओ। ठीक है मेरी प्यारी शीला, मैं तुम्हें खाना खिलाता हूँ। ये लो मेरी प्यारी शीला, खाना खा लो। नम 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 नम। हेलो रेड आई पैरट्स, कैसे हो आप दोनों? उम्मीद है बड़े केज में आकर आपको अच्छा लग रहा है। हाँ इंसान, मुझे बड़े केज में आकर बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। इस केज में बहुत ज्यादा जगह है, घूमने फिरने की भी बहुत जगह है, मैं बहुत खुश हूँ। रेड आई पैरट्स, ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप इस केज में आकर बहुत खुश हो। लेकिन मैं बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ इंसान। येलो और ग्रेश पैरेट, आप क्यों नहीं खुश? क्या मसला हो गया है? इंसान रेड आई पैरट्स ने आकर मेरे मटके वाली जगह आकर मल दिया। मैं किधर जाके बैठूं, सिर्फ मटका ही ठंडा ठंडा था, पूरे पिंजरे में गर्मी है और मुझे यहाँ पर ही सुकून मिलता था और इन्होंने ये भी जगह ले ली है। हेलो मेरे फेवरेट पैरेट, कैसे हो आप? चुप कर इंसान, तो फिर से आके है मुझे तंग करने, परेशान करने, प्रवोक करने। भाग जा यहाँ से, नहीं तो मैं तुझे चक्की काट दूंगा। ओके ठीक है, मैं आपसे बात नहीं करता। हेलो किरण और रेनबो पैरेट, कैसे हो आप दोनों? मैं बिल्कुल ठीक हूँ इंसान। गड़ा यहाँ लेती हूँ जब मैं जोर जोर से। वाह किरण, आप तो गाना भी गाती हो। हाँ इंसान, ये मेरा हिडन टैलेंट है। और इंसान, मुझसे भी हालचाल पूछ ले। रेनबो पैरेट, आप कैसे हो? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ इंसान। ये सुन के बहुत अच्छा लगा कि आप दोनों ठीक ठाक हो। चलो मैं चला जाता हूँ, आपको डिस्टर्ब नहीं करता। हेलो सबसे छोटे बेबी पैरेट, क्या हो रहा है आजकल? कुछ खास नहीं इंसान, बस गाने की प्रैक्टिस करता रहता हूँ। बेबी पैरेट, गाने की प्रैक्टिस करना अच्छी बात है, लेकिन कभी कभी पढ़ भी लिया करो। इंसान मैं पढ़ना तो चाहता हूँ लेकिन मैं किससे पढ़ूँ, यहाँ पर कोई पैरट टीचर नहीं है। बेबी पैरेट, आप चाहो तो मैं आपको पढ़ा देता हूँ। हाँ ठीक है इंसान, मुझे पढ़ाओ, मैं रेडी हूँ। ओके बेबी पैरेट, बोलो ABCD ABCD EFG। EFG बेबी पैरेट, अब पूरा बोलो ABCD EFG। ABCD EFG। शाबाश बेबी पैरेट। थैंक यू इंसान। महारानी साहिबा, सब तोते ठीक ठाक हैं। ये सुन के बहुत अच्छा लगा इंसान के सब तोते बिल्कुल ठीक ठाक हैं। महारानी साहिबा, मैंने आपको एक अच्छी बात भी बतानी थी। हाँ इंसान, बताओ। महारानी साहिबा, जो आपका सबसे छोटा बेबी पैरेट है, उसने आज ABC सीखी। वाह इंसान, ये तो बहुत अच्छी बात है, मेरा प्यारा बेबी पैरट। इंसान जब तुम मेरे बेबी पैरट से मिलोगे तो उसे शाबाश देना मेरी तरफ से। ठीक है महारानी साहिबा। तो दोस्तों ये था आज का व्लॉग। उम्मीद है आपको व्लॉग पसंद आया होगा। हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय।